में बाढ़ पीड़ितों को पौष्टिक आहार वितरण किया जाता है। आज भी हम सब इसी उद्देश्य से यहाँ एकत्रित हुए हैं। इस महान कार्य में हमारे सहभागी बनने के लिए मैं कुमार फाउंडेशन तीसरी वाहिनी सदस्य सीमा बल बगहा की ओर से तहे दिल से धन्यवाद कहना चाहूँगी। बाढ़ के समय हमारे ग्रामवासियों को कई प्रकार की मुश्किलों का सामना करना पड़ता है, कई बीमारियां जन्म लेती हैं। इसलिए इन सब परेशानियों का सामना करने के लिए अपने आप को स्वस्थ रखना बहुत ही आवश्यक है और इसीलिए आपके लिए आज यहाँ पौष्टिक आहार वितरण कार्यक्रम रखा गया है। अब मैं श्री एम.टी. मेनन सर, डिप्टी कमांडेंट तीसरी वाहिनी सशस्त्र सीमा बल बगहा को अपने शुभ हाथों से न्यूट्रीमिक्स पाउडर पैकेट्स बांटने की शुरुआत करने का